अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैर व खैरियत से होंगे। मोहम्मद यूसुफ बात करूँ बिस्मिल्लाह गोट फार्म और डेरा गाजी खां से। आज माशाल्लाह मेरे दोस्त एक बहुत ज़बरदस्त और मैं अच्छी एक आपको राजमपुरी बकरियों की लाट में अपने दोस्तों को दिखा रहा हूँ। और बहुत ही ज़बरदस्त हैवी बकरे और हाइट लेंथ करने वाले बकरे वीआईपी बकरे मैं आपको माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त और अच्छे बकरे मैं आपको दिखा रहा हूँ और 2022 की कुर्बानी के लिए। अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल बिस्मिल्लाह गोट फार्म आपने सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया हुआ, आप हमारा यूट्यूब चैनल लाजमी सब्सक्राइब करें, साथ घंटे प्रेस करें ताकि मज़ेदार वीडियो मैं अपने दोस्तों को दिखाता रहूँ बर वक्त। देखिए मेरे दोस्त, मैं आपको चीज़ दिखा रहा हूँ माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त और अच्छी क्वालिटी में और हाइट लेंथ करने वाले बकरे माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त हैवी बकरा इसमें एक से बढ़कर एक बकरा है माशाल्लाह वीआईपी और आउट क्लास नस्ल है। देखिए माशाल्लाह हर बकरा एक से बढ़कर एक बकरा माशाल्लाह बहुत इंतहाई मैं आपको अच्छी कीमत में आपको दूंगा। और देखिए माशाल्लाह मैं आपको जंतर भी खिला के दिखा रहा हूँ, दूर से वीडियो बना कर दिखा रहा हूँ, ऊपर कैमरा करके ना माशाल्लाह देखें वीआईपी और अच्छी चीज़ है। जो मेरा दोस्त 2022 की कुर्बानी का सीज़न लगाना चाहता है वो हमसे लाजमी रब्ता करें, इंशाल्लाह मैं आपको बहुत ज़बरदस्त और अच्छी कीमत में आपको दूंगा। हर बकरा इसमें एक से बढ़कर एक और आउट क्लास नस्ल बहुत ज़बरदस्त और अच्छे बकरे हैं। हर बकरा इसमें एक से बढ़कर एक बकरा है। और इसमें बकरा जो माशाल्लाह मैं आपको बताऊँ 6 महीने वाला 5 महीने वाला बकरा है और 6-5 महीने वाला बकरा मैं आपको चला फिर आके भी दिखा रहा हूँ। देखें मैं जंतर भी खिला के दिखा रहा हूँ। और देखें मेरे तो मैं आपको इस वजह से लेना देने को नसीब मुकद्दर की बात है, मैं चीज़ दिखाता हूँ साफ़ सुथरी और अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी की चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ। और कीमत बिल्कुल और इंतहाई मुनासिब और अच्छी कीमत होती है मेरी। और अगर आप कार्गो कराना चाहते हैं पूरे पाकिस्तान में मेरी कार्गो सर्विस मौजूद, मैं आपको कार्गो भी कर दूँगा। और ख़ुद आना चाहते हैं अच्छी बात है, मोस्ट वेलकम, खुद भी आ सकते हैं। नहीं माशाल्लाह हर बकरा इसमें एक से बढ़कर एक और वीआईपी और अच्छी कीमत में आपको दूँगा। अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल बिस्मिल्लाह गोट फार्म अपना अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो, आप हमारा यूट्यूब चैनल लाजमी सब्सक्राइब करें, साथ घंटे को प्रेस करें ताकि मज़ेदार वीडियो मैं अपने दोस्तों को बर वक्त दिखाता रहूँ। देखिए माशाल्लाह चीज़ मेरी लोकेशन जो है मेरे दोस्त वो डेरा गाजी खान है और जमपुर रोड पुलशुरा, ये मेरी लोकेशन है। मैं आपको अभी चला फिर आगे टोर के बकरे दिखाता हूँ, आप ये भी देखें माशाल्लाह हर बकरा इसमें एक से बढ़कर एक है। और ऊपर मेरे नंबर मौजूद है स्क्रीन के ऊपर, आप इन नंबर पे कॉल और व्हाट्सअप कर सकते हैं, आ सकते हैं हमारे बिस्मिल्लाह गोट फार्म का विजिट कर सकते हैं और अच्छी चीज़ आप ले सकते हैं। जितना भी बकरा आपको ज़रूरत होगा 10, 20, 50, 100, 200 जितना भी बकरा होगा आपको उतना बकरे मिलेंगे। वैसे मैं आपको 10 बकरे की लाट दिखा रहा हूँ और बहुत मेरे दोस्त कहते हैं या यूसुफ भाई हम छोटे काम करना चाहते हैं, हमें कोई 10 से 15 बकरे दिखाएं, और इस वजह से मैं आपको कम बकरे दिखा रहा हूँ। देखिए मेरे दोस्त मैं आपको चला फिरा के भी दिखा रहा हूँ माशाल्लाह बकरे, और हर बकरा इसमें एक से बढ़ करेगा। अगर कार्गो कराना चाहते हैं हमारे और पूरे पाकिस्तान में मेरी कार्गो सर्विस मौजूद है, आप कार्गो भी करा सकते हैं। और ख़ुद आना चाहते हैं अच्छी बात है, आप खुद भी आ सकते हैं। देखिए माशाल्लाह बकरा इसमें एक से बढ़कर एक आउट क्लास राजापुरी बकरे हैं माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त और अच्छे क्वालिटी वाले जो है ना बकरे हैं माशाल्लाह। ये देखें और बनने वाले बकरे, और यही बकरे वज़न और हाइट और लेंथ करते हैं। इंशाल्लाह मेरे दोस्त आप हमसे लाजमी रब्ता करना, ऊपर मेरे नंबर मौजूद है स्क्रीन के ऊपर, आप इन नंबर पर कॉल और व्हाट्सअप कर सकते हैं अकल या टूर। देखें माशाल्लाह मैं आपको चला फिर आके भी दिखा रहा हूँ, हर बकरा मैं आपको इस वजह से अलग अलग करके दिखा रहा हूँ मैं, क्योंकि मेरे दोस्त मैं कहता हूँ लेना देने के नसीब और मुकद्दर की बात है। मैं अपने दोस्तों को चला फिरा के और एक्टिव बकरे मैं अपने दोस्तों को दिखाना चाहता हूँ। इसमें बकरा जो है ना हर बकरा एक से बढ़कर एक खूबसूरत और इंतहाई और मुनासिब बकरे हैं। देखें माशाल्लाह ये बकरे माशाल्लाह मेरे दोस्त देखें खूबसूरत और अच्छी कीमत में आपको दूंगा। लोकेशन जो मेरी है डेरा गाजी खान जमपुर रोड पुलशुरा, ये मेरी लोकेशन है। आप इस लोकेशन पे आ सकते हैं, ऊपर वैसे मेरे नंबर मौजूद हैं, आप इन नंबर पे कॉल और व्हाट्सअप करके आ सकते हैं। जब भी आपका दिल करे आप आएँ इंशाल्लाह, और इंतहाई और अच्छी चीज़ मिलेगी आपको। जिस तरह भी आप क्वालिटी लेना चाहते हैं आपको उसी तरह की क्वालिटी आपको मिलेगी। क्या बकरे लेना चाहे, बकरियाँ, टेडी बकरियाँ, तमाम क्वालिटी हम आपको देते रहेंगे। हर वक्त हमारे पास जानवर मौजूद हैं और बहुत ही इंतहाई मुनासिब और अच्छी कीमत में मिलेंगे। बहुत ही प्यारी और आउट क्लास नस्ल मैं अपने दोस्तों को दिखा रहा हूँ। मेरे दोस्त मैं आपको इनकी कीमत भी बताता हूँ, उनकी कीमत जो होगी वो मैं आपको फिक्स कीमत मैं आपको बता दूँगा, कमी पेशी बिल्कुल नहीं होगी। कीमत जो होगी मेरे दोस्तों वो मैं आपको बता दूँ। ये इन पूरी लाट अगर आप लेना चाहते हैं उनकी कीमत एक होगी, अगर इसमें कुछ अलग लेना चाहते हैं उनकी कीमत अलग होगी, एक नहीं होगी। और इनकी कीमत मेरे दोस्त मैं आपको बताता हूँ, इनकी कीमत होगी 23,000 के हिसाब से मैं आपको पूरी लाट आपको दूँगा। और इसमें कुछ मुख्तलिफ अलग लेना चाहते हैं उनका जो रेट है वो अलग होगा, एक नहीं होगा। अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल बिस्मिल्लाह गोट फार्म आपने सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया हुआ, आप हमारा यूट्यूब चैनल लाजमी सब्सक्राइब करें, साथ घंटे प्रेस करें ताकि मज़ेदार वीडियो मैं अपने दोस्तों को हर वक्त और अच्छी दिखाता रहूँ।